सर वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जो है वो चल रहा है। इस वक्त अली रज़ा मेरे साथ हैं। अभी अली रज़ा से जो है वो लिखवाना शुरू करते हैं। हम देखते हैं कि अली रज़ा की क्या परफॉर्मेंस है। अली रज़ा का ये दूसरा टेस्ट है। पहला टेस्ट हमने इससे पहले पब्लिश कर दिया। जी अली रज़ा रेडी है बेटा? ठीक है, स्टार्ट करें आप। शाबाश जी, स्टार्ट कर दिया है। थोड़ा सा व्यू ले लें बेटा। अली रज़ा वेरी गुड। अली रज़ा शाबाश बेटा, आप तो बहुत अच्छे हो गए। हाँ जी, रेडी हैं आप भी? आप सब किधर गए? शाबाश शाबाश अली रज़ा, वेरी गुड। लॉन्ग पैराग्राफ है। शाबाश शाबाश शाबाश। वेरी गुड। अच्छा, ये आपकी बुक है? अच्छा, एक मिनट सामने आए जी। यहाँ पर अली रज़ा का स्कोर जो है ये है जी 53 WPM वर्ड्स पर मिनट। एक्यूरेंसी इनकी रही है 95.3। 1 मिनट और 8 सेकंड के अंदर इन्होंने पैराग्राफ कंप्लीट किया है। 14 मिस्टेक थी, 14 की 14 मिस्टेक जो है वो ठीक हो चुकी हैं। शाबाश अली रज़ा, बहुत अच्छा स्कोर तो नहीं है लेकिन ठीक है, कम से कम 50 से आप ऊपर है। शाबाश, ठीक है जी।